इस बीमारी का नाम कुकर खांसी इसलिए है क्योंकि जब हम सांस लेते हैं तो कुकर जैसी आवाज़ आती है और इसको कुकर खांसी बोलते हैं। कुकर खांसी को इंग्लिश में होपिंग कफ बोलते हैं। होपिंग कफ को पर्ट्यूसिस भी बोलते हैं। यह एक बैक्टीरिया ब्रुटेटेला पर्ट्यूसिस से होता है। इस बैक्टीरिया का चित्र कुछ इस तरह होता है। यह एक लंग्स इन्फेक्शन है। इसका सिम्टम्स डिफ़िकल्टी ब्रीथिंग, वोमिटिंग, डिहाइड्रेशन है। इसका प्रिवेंशन या बचाव ड्रिंक क्लीन एंड हेल्दी वाटर, वॉश योर हैंड्स, वैक्सीन प्रॉपर लगाना चाहिए। इसका वैक्सीन अवेलेबल है। इसका वैक्सीन का नाम जो होता है DPT या DTP होता है। इस DTP का फुल फॉर्म DPT का फुल फॉर्म डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस टिटनिस है।